आदमी में बस जीने की हिम्मत होनी चाहिए, किसी को मारने की नहीं। अब अगर तुमने फिर से ये करने की हिम्मत की, मैं वो डर बनूंगा जो उस हिम्मत को मिटा देगा। देवरा ने कुछ मांगा तो समझो कह दिया, और अब जब कह दिया तो तुझे कितना चाहिए वो खुल के बता मुझे। आज के बाद तू या तेरे आदमी इस काम के लिए पर्वत पे आए तो तुम सबके लाशें भी वापस नहीं जाएंगे।